हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका छात्र पैलेस के एक नई वीडियो में। और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बीपीएसएससी यानी कि बिहार पुलिस सबऑर्डिनेट सर्विस कमीशन ने एएसआई असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के स्टेनोग्राफर टाइपिंग टेस्ट का एडमिट कार्ड इशू कर दिया गया है। तो पूरा डिटेल वीडियो है, तो बिना स्किप किए देखिएगा। और लास्ट में हम लोग एडमिट कार्ड के डिस्क्रिप्शन जो लिंक है उसके बारे में बात करेंगे। तो बिना आपका समय गवाए चलिए प्रारंभ करते हैं। बिहार पुलिस सबऑर्डिनेट सिलेक्शन कमीशन ने असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर स्टेनोग्राफर के पद पे जो वैकेंसी निकाला था, और जो वैकेंसी था वो था 133 पोस्ट पे, जिसके लिए एडमिट कार्ड इशू कर दिया गया है। और एडमिट कार्ड इशू टाइपिंग टेस्ट के लिए किया गया है। तो एडमिट कार्ड यानी कि 13 जुलाई को इशू किया गया है। और आप लोग जाके डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहाँ से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए। साथ में एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के बाद आपको जो प्रिपरेशन है उसे चालू रखिएगा। और आप सबसे एक रिकमेंडेशन ये है कि अगर आपका एज 18+ हो चुका है तो आप लोग जरूर वैक्सीन लगवा लीजिएगा, जिससे कि आप लोग जब जाएं एग्ज़ाम देने तो आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। यानी कि डिफरेंट सेक्टर में यानी डिफरेंट स्टेट का जो वैकेंसी का जो एग्ज़ाम हो रहा है उसमें एक गाइडेंस रूल निकाला है, पहले से ही था कि अगर आपको वैक्सीन नहीं लगा है या आपके पास वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट नहीं है तो आपको प्रवेश यानी कि आपको एग्जामिनेशन सेंटर में प्रवेश नहीं करने दिया जाएगा। तो मुनासिब ये होगा कि आप लोग जाके अपना जो वैक्सीन है उसे लगवा लीजिए और अपना वो जो डाउनलोड कर लीजिए वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट। और जब जाए एग्जामिनेशन सेंटर पे तो ज़रूर से मास्क पहने और 2 गज दूरी का जरूर पालन कीजिएगा। नियम और फॉलो कीजिएगा जिससे कि आपको कोरोना वायरस ना हो, साथ में आपका सेहत बढ़िया रहे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं और नए मेहमान हैं हमारे चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं आपको डेली ऐसे ही जॉब अपडेट, रिजल्ट अपडेट, एग्जाम अपडेट से जुड़ा वीडियो लाता रहता हूं। और साथ में बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा जिससे कि आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए मैं जब भी वीडियो पोस्ट करूँ। हाँ, और उसको ना ऑल पे सेट कर लीजिएगा जिससे कि आपको सारे वीडियो का नोटिफिकेशन मिले। आपको वीडियो अच्छा लगा हो और आपके लिए वीडियो यूजफुल है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ में अपना राय हमें कमेंट में ज़रूर बताएं कि हम लोग क्या इसमें इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं, और हमें आप सुझाव भी दे सकते हैं जिससे कि हमें आपके बारे में जानने का मौका मिलेगा। और साथ में हम अपने चैनल में कुछ इम्प्रूवमेंट कर पाएंगे आप सबके सुझाव के बदौलत। साथ में इस वीडियो को अपने फ्रेंड फैमिली में शेयर कीजिएगा जिससे कि उन्हें भी टाइपिंग टेस्ट का जो एडमिट कार्ड निकला है बीपीएसएससी बिहार पुलिस सबऑर्डिनेट सर्विस कमीशन सिलेक्शन कमीशन का, तो उसका जो निकला है उसे वो भी देख पाएँ। अपना सेहत का ख्याल रखिएगा। तो मिलते हैं दूसरे नए वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।